हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल स्टिच बाय पूजा। आज मैं आपके लिए फिर से एक मीशो की अनबॉक्सिंग पार्सल का वीडियो लेके आ गई हूँ। ये मीशो से हम लोग ने प्रोडक्ट मंगाया था। सब बोलते हैं मीशो बहुत बेकार है, ये है वो है, बट ऐसा नहीं है। आप रेटिंग वगैरह चेक करके प्रोडक्ट ऑर्डर कीजिए, अच्छा मिलता है, ऐसा कुछ नहीं है। सो आप ट्राई कीजिएगा ज़रूर। ये मैंने मीशो से एक वन पीस मंगाया था। ये 200 के आसपास का है और इसका प्रोडक्ट भी अच्छा है, कपड़ा भी 200 में बहुत अच्छा है। आप लोग प्लीज़ ये ट्राई कीजिएगा। और ये 200, हाँ 200 का ही है और इसका कपड़ा बहुत अच्छा है। ये गाउन टाइप का है और इसकी स्लीव्स भी काफ़ी सुंदर है। मुझे सबसे अच्छी इसकी स्लीव्स लगी है। प्लीज़ आप लोग देखिए मेरे चैनल